हेलो गाइस, वेलकम बैक डिज़ाइन की बात चैनल में। तो आज हम एक और नया ट्यूटोरियल देखेंगे। तो ये जो हमारा ट्यूटोरियल होगा, ये हमारा टाइपराइटर एनिमेशन से रिलेटेड होगा। इसमें हम एक जो वेबसाइट है उसमें हम अपने जो टेक्स्ट है उसको टाइपराइटर जैसे लिख के प्रेजेंट करेंगे। तो इसमें हम प्रोटोटाइपिंग का यूज़ करेंगे। प्रोटोटाइपिंग में हम जो आफ्टर डिले वाला ऑप्शन है वो यूज़ करके हम एक बहुत ही ज़बरदस्त सा एनिमेशन क्रिएट करेंगे। और मैं आपको अभी ये सारा प्रोसेस करके दिखाऊँगा कि कैसे उस चीज़ को हम अचीव कर लेंगे। तो यहाँ पे हम इसको टाइपराइटर की तरह लिखता हुआ ये जैसे हम लिख रहे हैं यूनिवर्स यूनिवर्स, और ये देखिए यहाँ पे ये कर्सर आ रहा है। तो ये ऐसा ही इफ़ेक्ट जो है हम इसको क्रिएट करेंगे प्रोटोटाइपिंग के थ्रू। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अभी अगर आप चैनल पे नए हो और पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर देना इस वीडियो को, और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पे मैं डिज़ाइन से रिलेटेड, फिग्मा से रिलेटेड कंटेंट डालता रहता हूँ। तो चलिए अभी हम अपना जो है प्रोसेस स्टार्ट करते हैं इसमें कि कैसे हम इसको एनिमेट करेंगे और कैसे इसमें हम प्रोटोटाइपिंग यूज़ करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हम यहाँ पे देखेंगे, ये देखिए जैसे हमने ये यहाँ पे रखा, तो ये जो है ये यहाँ पे कर्सर है, इसको कैरेट भी बोलते हैं, है ना। तो अभी मैं समझाने के लिए आपको कर्सर बोल दे रहा हूँ, है ना। यहाँ पे ये है, तो ये देखिए जैसे ब्लिंक हो रहा है। तो ऐसा ही कुछ हमें इफेक्ट एक बार क्रिएट करना है यहाँ पे। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, ये एक्चुअली हमारे यहाँ पे ये जो दो वर्ड हैं, ये दो वर्ड ही चेंज होंगे, है ना। यहाँ पे इस यूनिवर्स की जगह ये दोनों वर्ड चेंज होंगे। तो फिलहाल अभी मैं फर्स्ट में कैरेट बना लेता हूँ, है ना। तो कैरेट बनाने के लिए हम एक जस्ट रेक्टेंगल यूज़ करेंगे। रेक्टेंगल में हम अपने डिज़ाइन के अकॉर्डिंग साइज़ और लेंथ रख सकते हैं। यहाँ से हम आई दबा के, ड्रॉपर दबा के ये कलर चेंज कर लेंगे। तो आई थिंक ये थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा है कर्सर के उसमें, तो इसको हम थोड़ा सा और छोटा कर लेंगे इसको। आई थिंक ये ठीक है, ये सही लगेगा। हाँ, सो ये देखिए हमने यहाँ पे अपना कैरेट बना लिया है। तो इसको नाम दे देते हैं, इसकी नेमिंग भी कर देते हैं कैरेट। ठीक है, तो ये हमने इसको नेमिंग कर दी यहाँ पे। तो अभी हम इसको क्या करेंगे, इसको उसी की तरह कर्सर की तरह ही इसको क्रिएट करेंगे। तो फर्स्ट पहले हम इसको एक फ्रेम सिलेक्शन में कर लेते हैं ताकि एक फ्रेम हमारा बन जाए। अब इस फ्रेम को भी हम नेमिंग कर देते हैं, हम कर्सर नाम रख देते हैं अभी। तो अभी हम क्या करते हैं, ये जो हमने इसको फ्रेम सिलेक्शन में किया है, अब इसको हम एक कंपोनेंट में क्रिएट करेंगे। कंपोनेंट में इसलिए क्रिएट कर रहे हैं हम क्योंकि हमें वैसा इफेक्ट चाहिए। तो यहाँ पे देखिए इसका ये शॉर्ट फॉर्म भी है, वो भी यूज़ कर सकते हैं, और हम इस पर क्लिक करके भी यहाँ से कंपोनेंट क्रिएट कर सकते हैं। तो अब इस कंपोनेंट में हमें एक और वेरिएंट चाहिए जिस पे हम ब्लिंक वाला जो है हमारा, जो यहाँ पे ऐसा इफेक्ट था ब्लिंक वाला, ये आ सके। तो अभी फ़िलहाल इसको देख लेते हैं। यहाँ पे जैसे हमने क्लिक किया, कंपोनेंट ये क्रिएट हो गया। कंपोनेंट क्रिएट होने के बाद यहाँ पे देखिए ऐड वेरिएंट करके आ रहा है, जहाँ प्लस का साइन बन के आ रहा है, ऐड वेरिएंट करके आ रहा है। तो इसको हम क्लिक करेंगे तो हमारा एक वेरिएंट क्रिएट हो जाएगा। तो ये कुछ ऐसा दिखेगा, है ना। तो अभी हमें क्या करना है, अभी उस तरह का इफेक्ट लाने के लिए हम क्या करते हैं, तो ये वाला जो हमारा रेक्टेंगल है इसको पकड़ते हैं और डबल क्लिक करते हैं। डबल क्लिक करेंगे तो हम इसके अंदर आ जाएंगे। अब यहाँ पे हमारा फिल दिख रहा है, फिल ओपेसिटी हमें करना है 0, या तो हम यहाँ से 0 कर सकते हैं फिल ओपेसिटी, या फिर हम इसको, ये जो इसका ओपन है इसको हम क्लोज कर सकते हैं, है ना।
ये देखिए ये क्लोज हो गया। ये वैसे तो ये नहीं दिख रहा है, ये हाइड हो गया है, बट ये जो कंपोनेंट है यहाँ पे है ना? तो इस तरह का ही इफ़ेक्ट हमें चाहिए कि यहाँ पे ये रहे बट दिखे ना, है ना? तो उससे ये हमारा बहुत ही अच्छा इफ़ेक्ट क्रिएट हो जाएगा। तो अभी हम इसको अचीव करने के लिए क्या करते हैं, ये हम प्रोटोटाइप में शिफ्ट कर लेते हैं। अब हम इसको प्रोटोटाइप करेंगे, ये जो हमारा वेरिएंट है, इसको हम प्रोटोटाइप करेंगे। तो यहाँ पे जो हमारा प्लस का साइन है, देखिएगा यहाँ पे मिस्टेक मत करिएगा, यहाँ पे हम डिज़ाइन से प्रोटोटाइप में शिफ्ट करते हैं और इसको सेलेक्ट करते हैं। जैसे इसको सेलेक्ट करेंगे वैसे यहाँ पे एक प्लस का साइन आ जाएगा। अब इस प्लस के साइन को खींच के यहाँ पे लेके आएंगे। तो यहाँ पे हमें कुछ चेंजेस करने हैं जिससे हमारी प्रोटोटाइपिंग में एनिमेशन हो सके। उसके लिए हम फर्स्ट वाला जो इंटरेक्शन है उसमें हम सेलेक्ट करेंगे आफ्टर डिले। आफ्टर डिले में हम रख सकते हैं, मैं रख लेता हूँ 300। हमें बहुत फास्टली नहीं करना है इसको, तो हम 300 रख सकते हैं। यहाँ से हम स्मार्ट एनिमेशन में चूज़ कर सकते हैं, बट स्मार्ट एनिमेशन हम इसमें नहीं चूज़ करेंगे। हम इसमें चूज़ कर लेते हैं इंस्टेंट। इंस्टेंट चूज़ करेंगे तो ये थोड़ा अच्छा इफेक्ट देगा। तो ये वाले चेंजेस हमने इसमें कर लिए। अब हम इसको कर देते हैं क्लोज। तो अब ये हमारा जो है ये वाला बन चुका है ना? तो अब हमें क्या करना है, अब ये वाला जो यहाँ पे प्लस है, सेम प्रोसेस इसको यहाँ पे करना है। ये यहाँ पे लेके गए, यहाँ पे हमने आफ्टर डिले चूज़ किया, यहाँ पे 300 चूज़ किया, 300 मिली सेकेंड, और ये जो हमारा ये वाला ऑप्शन है ये सेम ही रहने दिया, है ना? तो हमारा ये वाला जो है ये क्रिएट हो चुका है। अब इसको कट कर देते हैं और एक बार हम एसेट में जाके जो हमने क्रिएट किया एक बार चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आएंगे हम, यहाँ पे एक फ्रेम क्रिएट कर लेते हैं, जस्ट रैंडम ही फ्रेम ले रहा हूँ मैं। तो यहाँ पे फ्रेम क्रिएट करके एक बार इसका एनिमेशन देख लेते हैं कि कैसा हमारा आया है। तो प्ले कर लेंगे एक बार इसको, तो देखते हैं इसमें कैसा ये इफेक्ट देता है। ये देखिए ये इसमें ऐसा इफेक्ट दे रहा है, तो यही इफेक्ट हमें चाहिए होगा, तभी ये थोड़ा सा कर्सर जैसा लगेगा, है ना? तो अभी हमारा ये इफेक्ट अचीव हो चुका है, जैसा हम बनाना चाह रहे थे सेम वैसा ही बन चुका है। तो बहुत ही इजी प्रोसेस है, ज़्यादा कुछ करना नहीं है। आपको ये कंपोनेंट क्रिएट करके उसमें जो है प्रोटोटाइपिंग के थ्रू एनिमेशन यूज़ कर लेना है, और जो हम एनिमेशन यूज़ कर रहे हैं वो आफ्टर डिले यूज़ कर रहे हैं। मेरी एक प्रोटोटाइपिंग की वीडियो है, उसमें अगर आप चेक करना चाहते हो कि एनिमेशन कैसे होता है तो वो प्रोटोटाइपिंग वाली वीडियो आप एक बार देख लीजिएगा, तो आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, इंटरेक्शंस क्लियर हो जाएंगे। तो जो अभी मैंने इंटरेक्शन आपको यहाँ पे बताया कि इसको ड्रैग करने पे ये आएगा, तो वो काफ़ी अच्छे से मैंने डिस्कस किया है उसमें, तो वो आप चेक कर लीजिएगा वहाँ से, तो आपको वो चीज़ समझ में आ जाएगी। तो फिलहाल अभी ये वाला जो है हमारा सेक्शन जो है ये क्रिएट हो चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, अभी हम फिर से लेयर में शिफ्ट कर लेते हैं। लेयर में शिफ्ट करने के बाद हम अपने जो वर्ड हैं उनको टाइपराइटर जैसे कैसे एनिमेट करना है वो देखते हैं। तो अभी बहुत ही अच्छा इफेक्ट आएगा। मैं आपको ये जो पूरा हो जाएगा वीडियो तो आप देखिएगा, लास्ट में जब हम इसको प्रोटोटाइप में प्ले करके देखेंगे तो ये बहुत ही बढ़िया इफेक्ट देगा। तो वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा कि ये इफेक्ट हुआ कैसे है, यूज़ कैसे किया है मैंने। तो अगर आप थोड़ी सी भी मिस कर देंगे बीच बीच में डिटेल्स, तो वो आपके लिए मतलब सही नहीं रहेगा। तो बीच बीच की जो डिटेल्स हैं वो ना मिस हो, इसलिए पूरे वीडियो को देखिएगा। और जहाँ पे अगर आपको लगता है कि इस चीज़ को हम दोबारा देख सकते हैं, समझ में नहीं आया, तो आप रिपीट करके भी देख लीजिएगा उसको। तो आई थिंक 1-2 बार में आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो मैं कोशिश यही कर रहा हूँ कि इसको काफ़ी ईज़िली वे में रखूँ, जिससे कि आपको ईज़िली समझ में आ जाए। तो अभी हम इन सबको एक बार सेलेक्ट कर लेते हैं। इन सबको सेलेक्ट करने के बाद हम करेंगे इसको फ्रेम सिलेक्शन में कन्वर्ट कर लेंगे। तो अभी ये देखिए फ्रेम सिलेक्शन में कन्वर्ट करते ही यहाँ पे नेमिंग आ गया, तो इसका नेमिंग हम रख लेते हैं, फॉन्ट रख लेते हैं, या फिर आप लेटर रख सकते हो। तो अभी हमारा ये चीज़ यहाँ पे बन चुका है, तो इसको अभी हम करेंगे एनिमेट।
एनिमेट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें कुछ सेटिंग्स करनी पड़ेंगी इसमें। तो वो हम देख लेते हैं वो क्या-क्या सेटिंग्स होंगी। एक तो हमारा ये फ़ॉन्ट है उसको सेलेक्ट करना है हमें, और ये हमारा जो कर्सर है उसको सेलेक्ट करना है। तो क्लिप कंटेंट कर लेता हूँ और फिर इसके बाद हम इसको रखेंगे अपने फ्रेम सिलेक्शन के अंदर। तो ये हमारा फ्रेम सिलेक्शन इसका बन गया। तो ये हमारा प्रॉपर एक फ्रेम बन गया है। तो इस फ्रेम को हम नेमिंग कर देंगे। हम नेमिंग कर देते हैं फ़ॉन्ट। आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपके डिज़ाइन के लिए सूटेबल हो वो लिख सकते हो। मैंने फ़ॉन्ट इसलिए लिखा है क्योंकि मैं यहाँ पे इसको यूज़ करूँगा टेक्स्ट की जगह, फ़ॉन्ट की जगह। तो अभी हमें क्या करना है, अभी हमें इसको फिर यहाँ पे हमने जैसे इसको फ्रेम में सेलेक्ट किया उसके बाद हमें क्या करना है, इसको क्लिप कंटेंट करना है। क्लिप कंटेंट करने से क्या होगा कि ये हमारा फ्रेम के अंदर ही रहेगा। ये देखिए, ये जैसे हम इसको यहाँ तक लेके जा रहे हैं तो यहाँ तक ये फ्रेम आ जा रहा है, फिर ये आगे वैसे नहीं बढ़ रहा है। तो क्लिप कंटेंट करना बहुत ज़रूरी है, इस ऑप्शन को भूलिएगा नहीं वरना आपका डिज़ाइन वैसा नहीं बन पाएगा। तो अभी हमें क्या करना है, इनको सबको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे हमारा ये कंस्ट्रेंट आ जाएगा। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है इस वीडियो का, तो इसको मिस मत करिएगा। यहाँ पे कंस्ट्रेंट हमें सेट करना पड़ेगा। तो ये हमारा जो ये कर्सर है ये हमारा राइट साइड पे है, तो राइट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। अगर हमें लेफ़्ट से रखना होता तो उसको हम लेफ़्ट में सेलेक्ट कर सकते थे। तो ये आपके डिज़ाइन के अकॉर्डिंग हो सकता है, जैसा आप चाहो वैसा रख सकते हो। तो मैंने यहाँ पे राइट कर लिया क्योंकि मुझे राइट से ही इसको शो करना है। तो गाइज़ यहाँ पे हमने सारा कुछ सेट कर लिया है। तो अभी हमें इसको यूज़ करके देख लेते हैं कि ये कहाँ तक आएगा। ये देखिए हमारा जो ये कर्सर है ये इसके साथ में मूव कर रहा है राइट से, तो ये यहाँ तक आएगा। फिर उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट वर्ड है वो ये दिखेगा, ऐसे दिखेगा। तो ये वर्ड टू वर्ड चलता रहेगा, जैसे टाइपराइटर में आप एक-एक वर्ड लिखते हो वैसा ही इफ़ेक्ट इसमें चलता रहेगा। तो अभी हमारा ये चीज़ क्रिएट हो गया है। तो अभी हम क्या करते हैं, इसको हम कंपोनेंट में क्रिएट कर लेते हैं। कंपोनेंट में क्रिएट करने के बाद ही इसमें हम और चीज़ें कर पाएँगे। तो अभी मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे कंपोनेंट वाला ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। अब ये देखिए हमारा ये कंपोनेंट क्रिएट हो चुका है, ये इस तरह का दिख रहा है। तो अभी हमें इसमें और भी चीज़ें ऐड करनी हैं और उसको टाइपराइटर की तरह ही दिखाना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम इसको सेलेक्ट करते हैं, यहाँ पे प्लस का साइन आ गया। इससे हम इसमें बहुत सारे वेरिएंट ऐड कर लेंगे। जितने भी वर्ड्स हैं हमारे उतने ही वेरिएंट होंगे। जैसे इसमें वर्ड है 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो यहाँ पे हमारा 6 वेरिएंट यूज़ होगा इस वर्ड के लिए। तो हम इसको सेलेक्ट करते हैं और फिर यहाँ पे ये देखिए हमारा फर्स्ट वर्ड है, इसको इतना ही रहने देते हैं। फिर ये जो हमारा सेकंड वर्ड है इसको यहाँ तक ले आते हैं। तो जैसे-जैसे वर्ड है वैसे चलता जाएगा। तो यहाँ पे ये देखिए प्लस का साइन, यहाँ से भी वेरिएंट ऐड कर सकते हैं। तो ये हमने ये वाला यहाँ पे कर दिया, फिर हमने यहाँ प्लस किया, फिर हमने ये कर दिया, फिर हमने और प्लस किया, फिर हमने इसको यहाँ तक बढ़ा लिया, फिर प्लस किया, फिर यहाँ पे यहाँ तक ले आए। तो गाइज़ अभी यहाँ पे हमारा ये जो है ये क्रिएट हो चुका है, ये हमारा कंपोनेंट है। तो इसके अंदर हमने ये प्लैनेट वाले जो है ये फ़ॉन्ट क्रिएट कर लिए हैं। अब इसमें हमें एक और वेरिएंट क्रिएट करना है। अब देखना हमें ये है कि हमें एक लूप में क्रिएट करना है इसको, जो हमारा टाइपराइटर इफ़ेक्ट जो है वो वैसे ही आएगा। तो हमने यहाँ तक इसको कर लिया। तो अब इसके बाद हम अब बैक से शुरू करेंगे इसको। तो मैं यहाँ पे इस चीज़ को सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसको थोड़ा-सा और इंक्रीज़ कर लेते हैं, जिससे कि थोड़ा हमारा क्लियर आपको समझ में आए। तो अभी हम इसको बैक से यूज़ करेंगे। हम यहाँ पे ये एक-एक कम करते हुए आए हैं, अब यहाँ हम इसको पीछे से कम करेंगे। इसको सेलेक्ट करते हैं ये वाला ऑप्शन और फिर उसके बाद एक और ऐड करते हैं, फिर ये वाला ऑप्शन, फिर इसमें एक और ऐड करते हैं ये वाला। तो ऐसे ही ऐसे एक-एक कम करते जाएंगे इसको।
तो ये हमारा एक टाइपराइटर में जैसे लूप होता है, वो लूप जैसा क्रिएट हो जाएगा। ठीक है, तो इसको हमने यहाँ पे ये कर लिया और इसको एक और ऐड करते हैं और इसमें यहाँ पे फिर यहाँ से हम चेंज करेंगे। पहले एक बार हम पूरा इसको कर लेते हैं, फिर यहाँ पे हम अपना फॉन्ट चेंज कर लेते हैं। यहाँ पे हम यूनिवर्स लिख लेते हैं क्योंकि हमारा जो सेकंड फॉन्ट है वो यही है, तो इसी चीज़ को हमें शो करना होगा। फिर इसको हम थोड़ा इधर कर लेते हैं, तो थोड़ा सा एडजस्टमेंट आपको यहाँ पे करना पड़ेगा, तो वो आप अपने अकॉर्डिंग डिज़ाइन के अकॉर्डिंग कर लीजिएगा। तो इसलिए मैं आपको यहाँ पे ये चीज़ बता दे रहा हूँ ताकि आप ध्यान से इस चीज़ को कर सको। तो देखते रहिए आप यहाँ पे कि आगे हम क्या-क्या चीज़ें करेंगे। इसमें बैक साइड से यूज़ करेंगे जैसे हमने इसमें किया था, यहाँ से बैक से, बट अभी हम यहाँ पे इसको फर्स्ट लेटर से यूज़ करेंगे। जो हमारा फर्स्ट लेटर है वो यूज़ करेंगे। तो फर्स्ट लेटर हमारा यू है, फिर उसके बाद इसमें और ऐड करते हैं एन, फिर ऐसे करके हम ये सारा ऐड कर लेंगे इसमें। तो बेसिकली हम ये कर क्यों रहे हैं, ताकि हमारा जो टाइपराइटर वाला इफेक्ट है वो प्रॉपर आ सके। तो थोड़ा इसको जूम कर लेते हैं, वरना ये सही से नहीं आएगा। तो इसको जूम करने के बाद हम क्या करेंगे, थोड़ा जूम आउट भी कर लेते हैं। अब यहाँ पे और ऐड करेंगे और इसको थोड़ा सा और मूव कर लेंगे। तो मूव हमें ऐसे करना है कि हमारा दूसरा लेटर दिखे ना, क्योंकि इसको हम क्लिप कंटेंट करके रखे हैं, तो उसको क्लिप कंटेंट ही दिखना चाहिए। आधा आपका टेक्स्ट बाहर नहीं दिखना चाहिए, तो उससे आपका डिज़ाइन वैसा नहीं आएगा जैसा इफेक्ट हम देखना चाह रहे हैं इसमें। तो फिर इसको थोड़ा सा और बढ़ा लेते हैं, फिर इसको और बढ़ा लेते हैं। अब देखिए इसके बाद हम इसमें प्रोटोटाइपिंग भी करेंगे, इसको एनिमेट भी करेंगे। जो हमारा टाइपराइटर इफेक्ट है उसके लिए ये चीज़ करना बहुत ज़रूरी है। तो इसमें आप जितने कम वर्ड यूज रख सकते हो, जितने छोटे वर्ड रख सकते हो, उतना आपके लिए ईजी रहेगा। बट अगर आपको बड़ा वर्ड रखना है तो आपको इतनी सारी चीज़ें करनी पड़ेंगी। अभी हम इसमें एक और चीज़ करेंगे कि इसको हम प्रोटोटाइप करेंगे। तो देख लेते हैं कि क्या-क्या चीज़ करना पड़ेगा। ये थोड़ा-सा ज़्यादा वर्ड्स हैं, तो इसमें मैं बीच में फास्ट फॉरवर्ड भी करूँगा इसमें। तो चलिए देख लेते हैं इसको प्रोटोटाइप करके। तो प्रोटोटाइप के लिए मैं पहले प्रोटोटाइप में शिफ्ट करूँगा। इसको सबको सेलेक्ट रहने देते हैं, फिर मैं प्रोटोटाइप में जाता हूँ। प्रोटोटाइप में जाएँगे तो हमारे पास यहाँ पे एक प्लस का साइन आएगा। अब हमें यहाँ पे यूज़ क्या करना है, हमें यहाँ पे यूज़ करना है आफ्टर डिले वाला। जो हमने पहले भी यूज़ किया है उसी को यूज़ करना है आफ्टर डिले। तो आफ्टर डिले में यहाँ 800 मिलीसेकंड है, इसको हम कर लेते हैं, इसको हम यूज़ कर लेते हैं 300 ही कर लेते हैं। तो ऐसे करके हम अपने ये सारा जो है वो क्रिएट कर लेंगे एक-एक करके। तो अभी हमारा एक ऑप्शन था ये, अभी हम ये इसमें क्रिएट करेंगे, इसको इससे जोड़ेंगे। तो ऐसे करके हम अपने सारे जो है ये क्रिएट कर लेंगे। तो ये वेरिएंट 3 में आ गया और यहाँ पे चेंज कर देंगे, 300 कर देंगे। तो ऐसे करके हम ये सारा कर लेंगे। तो अभी मैं यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड करूँगा जिससे कि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो और आपको सेम ही चीज़ ना देखनी पड़े बार-बार। तो इसलिए मैं इसको फास्ट फॉरवर्ड करने वाला हूँ।
तो अभी हमारा यहाँ पे ये क्रिएट हो गया है प्रोटोटाइपिंग, तो हम इसको सेलेक्ट करते हैं और फिर अभी हम क्या करेंगे कि ये ऊपर से हम एक बार सेलेक्ट करके यहाँ तक लेके आए इसको प्रोटोटाइपिंग करते हुए। तो अब हमें क्या करना है, अभी हमें रिवर्स डायरेक्शन में भी सेम प्रोसेस करना है। जो हमारा लास्ट वाला है इसको हमें प्लस वाले को पकड़ के फर्स्ट में रखना है और फिर इसको आफ्टर डिले कर देना है और इसको हमें डिफ़ॉल्ट में ही रहने देना है और इसको 300 कर देना है। तो ये हमारा क्रिएट हो गया। एक बार हम इसको ये वाले ऑप्शन को देख लेते हैं कैसे हम इसको यूज़ करेंगे। तो उसके लिए हम अभी इसको एसेट में ले जाके चेक कर लेते हैं इसको। तो यहाँ से हम इसको यहाँ पे लेके आ गए। तो यहाँ पे हमारा जो ये टाइपराइटर एनिमेशन वाला जो डिज़ाइन है वो बन चुका है, यहाँ पे प्रोटोटाइप हो चुकी है। तो अब इस प्रोटोटाइप को हम इसमें इस डिज़ाइन में लाकर देखेंगे कि ये हमारा कैसा इफ़ेक्ट दे रहा है। तो ये टाइपराइटर एनिमेशन जो है फॉन्ट का वो हमने क्रिएट किया है और उसको अभी हम यूज़ करके देखेंगे। तो यहाँ पे हम आ जाते हैं, यहाँ पे ये जो हमारा फॉन्ट वाला ऑप्शन है ये हमने क्रिएट किया है अभी। तो इसको हम ड्रैग कर लेते हैं, फिर इसको हम यहाँ पे फिट कर लेंगे। इसके लिए है इस चीज़ को रिमूव कर देते हैं। इसी की जगह हम अपने ये वाले फॉन्ट को जो हमने एनिमेशन क्रिएट किया है वो यहाँ पे प्लेस करेंगे। तो इसको मैं सिंपली यहाँ से पकड़ के यहाँ पे ड्रैग कर देता हूँ। तो यहाँ पे ये ड्रैग हो गया। इसको थोड़ा और इस तरह कर लेते हैं तो हमारे डिज़ाइन से मैच हो इस तरह से हमें रखना है। तो अभी हमें क्या करना है, अभी इस चीज़ को हम एक बार प्रोटोटाइपिंग में जाके देख लेते हैं कि ये हमारा कैसा बना हुआ है और ये एनिमेशन इसका कैसे प्ले होगा। तो यहाँ से हम प्रोटोटाइप में जाते हैं, यहाँ पे एक डिवाइस सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे मैं चूज़ कर लेता हूँ कौन सा चूज़ कर लेता हूँ, मैं ये वाला डिवाइस चूज़ कर लेता हूँ। तो हमारा ये इसके अंदर ही जो है एनिमेशन दिखेगा। तो एक बार मैं इसको प्ले करके देख लेता हूँ कि कैसा इफ़ेक्ट आया है। तो प्ले कर दिया है मैंने। तो चेक कर लेते हैं कि अभी इसमें कैसा इफ़ेक्ट आया है। तो ये हमारा फर्स्ट वाला इसने लिया है, तो ये हमारा सेकंड वाला जो है ये आ गया है। तो ये देखिए इसमें बहुत ही कूल इस तरह का इफ़ेक्ट बन के आ गया है। तो इस तरह से आप टाइपराइटर वाला जो एनिमेशन है इसमें क्रिएट कर सकते हैं बहुत ही ईज़िली, बहुत ही बढ़िया। आप इसमें आप अपने वेबसाइट में इस तरह का एनिमेशन यूज़ कर सकते हैं। तो अभी बट यहाँ पे हम देख रहे हैं कि एक चीज़ की दिक्कत है, यहाँ पे ये ज़्यादा रुक नहीं रहा, एकदम से ये इस पे शिफ्ट कर जा रहा है। तो यहाँ से वहाँ तक शिफ्ट करने के लिए हम यहाँ पे थोड़ा सा पॉज रखेंगे। उसके लिए मैं थोड़ा सा इसमें चेंजेस करूँगा। तो अभी हम इसको कट कर देते हैं और हम प्रोटोटाइपिंग वाले सेक्शन में आ जाते हैं। प्रोटोटाइपिंग वाले में सेक्शन में यहाँ पे हम देखते हैं हमारे वेरिएंट 17 में यहाँ पे 300 है, इसको हम बढ़ा के 1500 कर देते हैं। तो ये थोड़ा सा उस जगह पे पॉज लेगा, है ना। तो अभी हम यहाँ पे आ जाते हैं, इसको यहाँ पे एक बार फिर से प्ले करके देख लेते हैं कि क्या चेंज हुआ है। तो ये देखिए थोड़ा सा पॉज लेके आ रहा है। पहले जो ये एकदम से डायरेक्ट आ जा रहा था, फिर यहाँ पे पॉज लेके आ रहा थोड़ा सा। फिर ये देखिए तो अभी हम क्या करते हैं, अभी लास्ट वाले में भी थोड़ा सा चेंजेस कर देते हैं। लास्ट वाले ऑप्शन में भी ये थोड़ी देर रुक जाएगा। उसके लिए हम यहाँ पे सेलेक्ट करते हैं इसको और
इसको भी 15 कर देते हैं। तो अब देखते हैं कैसा इफेक्ट आया है, एक बार चेक कर लेते हैं। तो देखते हैं गाइज। तो ये देखिए गाइज, इसमें हमने फिर से चेंज कर दिया है और अब ये बहुत ही अच्छा इफेक्ट दे रहा है। ये देखिए एकदम स्मूथ यहाँ पे आ रहा है, थोड़ी देर रुक के फिर ये मूव कर रहा है। तो इस तरह का एनिमेशन आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो, जिस तरह से आपको चेंजेस करने हो। अभी मुझे लग रहा है यहाँ पे हमें ये 300 ही रहने देना चाहिए, तो मैं इसको 300 ही रहने देता हूँ। और ये वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे मैं कर देता हूँ उसको 1500। तो ये अपने अकॉर्डिंग आप जिस तरह का आपको डिज़ाइन में यूज़ करना है, जिस तरह से आपको इफेक्ट चाहिए, वो आपके अकॉर्डिंग है। पॉसिबिलिटीज़ एंडलेस हैं, बहुत सारी चीज़ इसमें कर सकते हो आप। जैसी आपकी क्रिएटिविटी है उस तरह से आप इसको बना सकते हो। मैंने बस आपको एक मेथड बता दिया है कि इस तरह से आप इस चीज़ को यूज़ करोगे तो इस तरह का इफेक्ट आएगा। तो आपको बस अपने क्रिएटिविटी के अकॉर्डिंग ही इसको यूज़ करके फिर इसको बनाना है। तो गाइज़ मुझे लगता है कि हमारा जो है बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन बन के आ गया है और आई होप कि आपको ये डिज़ाइन अच्छा लग रहा होगा। मेरा ये जो एनिमेशन है वो अच्छा लग रहा होगा आपको, और अगर अच्छा लग रहा है, कुछ वैल्यू मिली है, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरह का ट्यूटोरियल मैं आप लोगों के लिए हमेशा बनाता रहता हूँ। डिज़ाइन से रिलेटेड, फिग्मा से रिलेटेड जो ट्यूटोरियल है वो लाता रहता हूँ। तो गाइज़ अगर आपको इस तरह के और ट्यूटोरियल चाहिए तो मुझे कमेंट करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अभी इस वीडियो को हम यहीं पे रैप अप करेंगे। हमारा ये वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, तो आई होप कि इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिली होंगी वेरिएंट से रिलेटेड, और जो हमारा एनिमेशन है टाइपराइटर टेक्स्ट एनिमेशन, तो वो सीख लिया होगा आपने। और अगर नहीं सीख पाए भी इस चीज़ को, तो थोड़ा-सा एक बार आपको 2 बार इस जो प्रोसेस है इसको आप देख लीजिएगा, वीडियो पॉज़ करके देख लीजिएगा या फिर वीडियो को पीछे करके देख लीजिएगा, आपको ईज़िली समझ में आ जाएगा क्योंकि बहुत ही ईज़ी प्रोसेस में मैंने इसको डिस्क्राइब किया है। सो गाइज़ इस वीडियो को अभी यहीं पे रैप अप कर देते हैं और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट ट्यूटोरियल में अपने। तब तक के लिए बाय बाय।